यार आज फिर आपके भाई के साथ एक बहुत बुरा वाक़या हुआ। क्या कर सकते हैं, हमारे साथ तो आए दिन कुछ ना कुछ रोले होते ही रहते हैं। इसका मेल उड़ गया था और मुझे बहुत अफसोस हुआ। मैंने कहा चलो यार वो तो उड़ गया, इसको भी उड़ा देते हैं। क्योंकि मेरा अब दिल बिल्कुल भी नहीं था यार और इसको रखने का। पहले इसके एक मेल लाया, वो मर गया। फिर दूसरा भी मेल लाया, उसकी कुमरी सेट कर रहा था और इनकी बाउंडिंग भी बहुत अच्छी हो रही थी, वो भी उड़ गया। पहले मेरा एक तोता मरा जो बोलता था, आपको वीडियो में देखा ही होगा। खैर क्या कर सकते हैं, लेकिन कुछ और ही मंज़ूर था खुदा को, ये दोबारा वापस आ गई। ये उड़ी नहीं, ये दोबारा मेरे पास वापस आ गई। फिर मैंने कहा चल भाई तू अंदर जा, तेरे लिए मैं मेल लाता हूँ। फिर मैंने सोचा यार चलो इसके लिए मेल ही लाया जाए। अब हम इसके लिए मेल लाएंगे और वो आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगा।